आजकल के मॉडर्न हाउस मजदूरों द्वारा नहीं बल्कि 3D प्रिंटर के द्वारा बनाए जा रहे हैं। जहां नॉर्मल घर को बनाने में 1 से 2 साल लग जाते हैं, वहीं ये घर 4 से 5 महीने में रेडी हो जाता है। और ये जो आप 1 BHK का घर देख रहे हो, इसको बनने में सिर्फ 5 दिन लगे थे। ये घर इंडिया में IIT मद्रास में है। इस घर को पहले कंप्यूटर में डिजाइन किया जाता है और फिर मशीन को कमांड दी जाती है। इस घर को बनाने के लिए कंक्रीट के साथ साथ प्लास्टिक, लिक्विड और वेस्ट प्रोडक्ट का यूज होता है। आपको कौन सा घर पसंद है, कमेंट में जरूर बताना। चंगा, फिर मिलते हैं।